आज का हमारा टॉपिक है वेंटिलेटर मशीन, जिसके बारे में हम आपको बताएंगे। ये यहाँ से पावर ऑन होता है, उसके बाद ऑक्सीजन पॉइंट ये है, इसके साथ ऑक्सीजन कनेक्ट होती है। ये हमारा ऑन करने का बटन है, इससे हम इसको ऑन करेंगे। जब तक ये वेंटिलेटर ऑन होता है बाकी की चीज़ें आपको बता देते हैं। ये बैक्टीरियल फिल्टर है, उसके बाद ये वेंट सर्किट आ जाता है। वेंट सर्किट के बाद फ्लो सेंसर के साथ एक और बैक्टीरियल फिल्टर जो पेशेंट की साइड पे लगाया जाता है। ये फिर माउथ कनेक्टर है जो कि पेशेंट से अटैच होता है। उसके आगे बैग है, ये चेकिंग बैग होता है, इसको हम चेक करने के लिए हमने लगाया हो। वेंटिलेटर जब स्टार्ट होता है तो हमें इसकी सेटिंग करनी पड़ती है, जिस तरह के वेट और हाइट को सेट करना पड़ता है। वेट हाइट सेट करने के लिए अगर हम हाइट को सेट करेंगे तो वेट ऑलरेडी उसके साथ हो जाएगा, सेट हो जाएगा। हम नॉर्मली पेशेंट जो है ना 70 kg का होता है, जिस तरह हम 70 पे सेट करेंगे। मेल और फीमेल में चेंज आता है। अगर फीमेल में हम 70 kg के सेट करेंगे तो फिर 174 हाइट पे सेट करेंगे तो 65 तकरीबन आएगा kg। लेकिन हम मेल पेशेंट सेट कर लेते हैं। तो इसके बाद मोड्स की तरफ जाएंगे तो बेसिक मोड्स होते हैं, जिस तरह वॉल्यूम कंट्रोल और प्रेशर कंट्रोल, 2 टाइप्स के मोड्स होते हैं। उसके बाद 2 टाइप्स की वेंटिलेशन होती है, जिस तरह एक इन्वेजिव और एक नॉन इन्वेजिव। इन्वेजिव वेंटिलेशन ये है कि जिस तरह ईटीटी ट्यूब के जरिए, एलएमए के जरिए। नॉन इन्वेजिव ये कि मास्क वगैरह के जरिए, मास्क के जरिए जो वेंटिलेशन की जाती है तो उसको कहा जाता है। अब हम जाएंगे, जैसे ये डिपार्टमेंट कार्डिक सर्जरी डिपार्टमेंट है, तो हम जब पेशेंट रिसीव करते हैं तो पेशेंट से डेड पैरालाइज होता है। 2 टाइप के मोड है। जिस तरह वॉल्यूम कंट्रोल के अंदर हम वॉल्यूम डिपेंडेंट होते हैं कि हम जो ना सेट करेंगे, टाइडल वॉल्यूम सेट करेंगे। उसके बाद अगर जब प्रेशर कंट्रोल में जाएंगे तो प्रेशर सेट करते हैं, वो फिर प्रेशर डिपेंडेंट हो जाता है। जैसा कि हमने सीएमवी सेट किया तो कंफर्म किया वहाँ से। उसके बाद ये बेसिक जो सेटिंग्स है, सेटिंग के अंदर हम देखेंगे हमने पहले रेट सेट करना है। रेट के अंदर पर बीट आएगा, रेट आएगा, रिस्पायरेटरी रेट। उसके बाद टाइडल वॉल्यूम नॉर्मल एक 70 kg पेशेंट का ये टाइडल वॉल्यूम ml के हिसाब से सेट होता है, 6 to 8 ml पर kg के हिसाब से। तो अगर 70 kg का पेशेंट है तो हमने अपर साइड से शुरू करना है, 8 से शुरू करना है, 8 ml पर kg के हिसाब से। तो 560 तकरीबन बन रहा है। उसके बाद आई रेशियो है। आई रेशियो जो है ना 1:2 होता है, तो इसको हम सेट करेंगे 1:2 के हिसाब से कि एक ब्रीथ ले रहा है और दे रहा है। उसके बाद पीप प्रेशर आ जाता है। पीप प्रेशर एल्वेलाई के अंदर जो प्रेशर जनरेट होता है उसको पीप प्रेशर कहते हैं। क्या नाम है, रेस्पिरेटरी पेशेंट जो पेशेंट होते हैं रेस्पिरेशन के या इस तरह के जो पेशेंट होते हैं, इनमें पीप प्रेशर बढ़ाया जा सकता है। बाकी नॉर्मली प्रेशर 0 से 5 तक रखा जाता है पीप प्रेशर। फ्लो ट्रिगर आ गया, फ्लो ट्रिगर 3 to 5 रखा जाता है। और उसके बाद आ गई हमारी ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जब पेशेंट हम रिसीव करते हैं तो 100% रखेंगे। अब जब ये सारी सेटिंग हमने कंफर्म कर ली तो अब हम वेंटिलेशन स्टार्ट करेंगे, जिससे आप देखेंगे कि जस्ट लाइक ये लंग्स अब ये बटन अगर हम स्क्रीन को रोकना चाह रहे हैं, स्टॉप करना चाह रहे हैं तो स्टॉप हो जाएगी।
उसके बाद ये बटन जो है ना O2 का ऑप्शन दिया हुआ है, ये हम अगर किसी पेशेंट की हमने 60 पे मिसाल के तौर पे रखी हुई है ऑक्सीजन, तो हम इसको अगर सेट करना चाह रहे हैं, बोलस देना चाह रहे हैं ऑक्सीजन का बोलस, तो इसको हम दबाएंगे तो 2 मिनट के जो ना बोनस देगा उसको ऑक्सीजन का। उसके बाद ये नीचे आ जाएंगे तो नेबुलाइज अगर करना चाहते तो नेबुलाइजर यहाँ से कनेक्ट होगा, तो ये नेबुलाइज वेंटिलेटर के जरिए हम नेबुलाइज कर सकेंगे। तो इसके बाद ये अलार्मिंग का सिस्टम है, ये अलार्म अगर कर रहा है तो ये अलार्म इसको हम यहाँ से करेंगे। ये अलार्म की सारी सेटिंग है, तो इसको जिस हिसाब से सेट करना चाहें, अगर कोई मसला करे तो उस हिसाब से हम सेट कर सकते हैं। ये बेसिक सेटिंग्स थी वेंटिलेटर की। तो ये अमेरिकन कंपनी C2 का वेंटिलेटर है। अगर हम जिस तरह हम नेबुलाइज दूसरे तरीके से करना चाह रहे हैं तो उस पर अगर हम स्टैंड बाई करना चाहें तो वेंटिलेटर को स्टैंड बाई इस तरह कर लें। उसके बाद अगर जो स्टॉप करने का तरीका ये है कि इसी बटन को हम दोबारा प्रेस करेंगे तो वेंटिलेटर स्टॉप हो जाएगा। थैंक यू सो मच।